सब्सक्राइब करें आरके सर्विस सेंटर चैनल को और दबाइए बेल आइकन का बटन अपकमिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड, वेलकम है यूट्यूब चैनल आरके सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है फ्रेंड। और जैसे कि देख पा रहा हूँ आपके ये ब्रेक शू की कंडीशन कैसी हो रही है, क्योंकि ये गाड़ी बजाज प्लेटिना बाइक है और ये मैंने पहिया खोला है इसका बेरिंग चेंज करने के लिए। ठीक है, इसके बेरिंग ख़राब हो रहे थे काफ़ी ज़्यादा, बिल्कुल ये हफ में भी लूज है, वैसे भी ख़राब है बेरिंग। और इसकी जब मैंने कंडीशन देखी फ्रेंड, देखिए आप कि इसकी कंडीशन कैसी हो रही है फ्रेंड। आप देख रहे हो कि इसकी हफ की जो कंडीशन हो रही है कैसी हो रही है, कम से कम कितना गहरा खड्डा हो गया इसमें हफ में। देखिए आप, ये जो बीच का जो राउंड होता है, यानी जो पहिए में बीच में जहाँ पर ब्रेक चलते हैं वहाँ पर की ऐसी कंडीशन हो गई है, बहुत ज़्यादा डेंजरस, इतना गड्ढा हो गया, यानी हफ खराब हो गई, व्हील खराब हो गया। ठीक है, अब ये जो व्हील खराब होते हैं फ्रेंड, आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि व्हील खराब क्यों होते हैं। ठीक है, तो चलो वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड। तो हम सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड। तो देखिए कि ये ब्रेक शू जो इसमें पड़ रहे हैं, ये तो फिलहाल ओरिजिनल ASK के पड़ रहे हैं और इन ब्रेक शू में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, क्योंकि ये ASK का ब्रांड है, अच्छा ब्रांड है। ठीक है, पर ये जो हब में जो शिकायत आती है फ्रेंड, ये जो हब खराब होती हैं वो यूँ होती हैं कि जब ब्रेक शू हम अगर टाइम पे चेंज नहीं कराते हैं, यानी ब्रेक शू खराब हैं और हम उसको तार लपेट के यहाँ पर को तार लपेट के चलाते रहते हैं, तो ऐसे में ये ब्रेक की हब का सीन ये होता है जैसा इसमें हो गया है। क्योंकि जब ब्रेक शू खराब हो गया तो आप ब्रेक शू टाइम पे बदलवा दो, हब बच जाएगी, ब्रेक भी बढ़िया आएंगे और कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। देखो, पहली बात तो ये कि इसमें जब ब्रेक शू खराब होते हैं, हम यहाँ तार लपेट के अगर जुगाड़बाजी करके हम चलाते हैं तो इसका जो साइड इफेक्ट होता है वो हब पे होता है। जैसे कि ये इतना गहरा खड्डा हो गया ना, यही सीन होता है कि हब खराब हो जाती है, क्योंकि हल्का हल्का खरच के ये हब की पूरी रेड़ लग जाती है, फिर ये पत्ती उखड़ जाती है। यहाँ पर लोहे की एक पत्ती होती है हब में लगा हुई। ठीक है, पहला डिज़ाइन तो फ्रेंड ये हो गया कि यहाँ पर हम तार लपेट के जब ब्रेक शू चलाते हैं तब। दूसरी बात कि हम ब्रेक शू खराब होने के बाद चेंज नहीं कराते हैं तब। और तीसरी बात ये है कि हम इसमें देसी ब्रेक शू पड़वाते हैं तब जाके ये ब्रेक ड्रम खराब होती है, यानी ब्रेक ड्रम हब। और ये जो व्हील है, ये तो देखो इसमें तो हब वब का कोई सीन नहीं है, पूरा पहिया ही है, क्योंकि अलावा व्हील ठहराइए। अगर ये अब खराब हो गया तो फिर ये समझो ख़त्म है मामला, सारा ख़त्म, क्योंकि पूरा व्हील खराब हो गया। अब इसका हब खराब होने से ये पूरा व्हील खराब हो गया, क्योंकि एक ब्रेक शू खराब होने से आप देख रहे हो कि कितना साइड इफेक्ट ऐसा, कितना नुकसान है। तो मेरा कहने का मतलब ये है फ्रेंड, आप जब कभी भी ब्रेक शू पड़वाओ तो एक अच्छी क्वालिटी का ब्रेक शू पड़वाओ, ओरिजिनल पड़वाओ। ASK एक ब्रांड है, एक अच्छा क्वालिटी का ब्रेक शू है, इसमें कोई भी शिकायत नहीं है, ओरिजिनल ही होता है ये। ठीक है, अदरवाइज बहुत सारी थर्ड क्वालिटी की ब्रेक शू होते हैं, तो अदरवाइज सस्ते ब्रेक शू के चक्कर में ना पड़ें, क्योंकि सस्ते ब्रेक शू की वजह से ही ये ऐसी हब की जो हालत हुई है वो यूं ही हुई है कि सस्ता ब्रेक शू पड़वाने की, उससे प्लस ब्रेक शू खराब होने के बाद जुगाड़बाजी करके चलाने से, और प्लस ब्रेक शू चेंज ना कराने से। क्योंकि कुछ भाई ऐसे होते हैं कि मतलब ब्रेक शू की एडजस्टिंग जो होती है पूरी लास्ट हो जाती है। जैसे कि देखो, ये जो मैंने अभी पहिया खोला है ये, तो इसकी जो एडजस्टिंग थी मैं आपको दिखाता हूँ कि एडजस्टिंग इसकी यहाँ थी, यहाँ पर, क्योंकि एडजस्टिंग भी पूरी लास्ट हो गई और तब भी यहाँ मतलब चलाते रहते हैं। तो ऐसे में भी ये हब की कंडीशन ऐसी होती है, क्योंकि अब जो असर पड़ता है ये हब पे ही पड़ता है और व्हील पे पड़ता है। क्योंकि जो जिन में व्हील नहीं पड़े होते हैं, इनमें पहिए में हब होती हैं, उसकी हब खराब होती है, और जिस पहिए में व्हील होते हैं पड़े हुए तो व्हील खराब होते हैं। तो ठीक है फ्रेंड, उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर कोई क्वेश्चन, कोई जानकारी है तो आप कमेंट में भेज सकते हो, और मैंने इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं, कोई भी जानकारी आप पूछ सकते हैं। ठीक है फिर फ्रेंड, उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आई होगी, और फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। और अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। तो फ्रेंड देख रहे हो आपके इसकी कंडीशन भी, ब्रेक शू की कैसी कंडीशन हो गई है कि कितना गहरा खड्डा पड़ा हुआ है यहाँ पर साइड में, काफ़ी ज़्यादा है, कम से कम बहुत ज़्यादा है। और ऐसे में ना तो ब्रेक आएंगे, ना ही एकदम गाड़ी रुकेगी, और बार बार इसमें शिकायत भी आती रहेगी। अब ये पूरा व्हील ख़राब हो गया और ब्रेक शू तो ख़राब हैं ही हैं, ब्रेक की हब भी ख़राब हो गई है और व्हील के वेयरिंग भी ख़राब हो गए हैं। तो ठीक है फ्रेंड, उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आएगी, और फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।